रात के खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं, एक खामोश अलामत भी हो सकती है। जी अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में लाखों लोग हर रात खर्राटे लेते हैं, लेकिन इनमें से बहुत से लोगों को ये मालूम ही नहीं होता कि सोते हुए उनकी सांस बार बार रुक रही है। जरा तसव्वुर करें कि आप सुकून से सो रही हों, लेकिन आपका दिमाग हर चंद मिनट बाद आपको बचाने की कोशिश कर रहा हो। ये सुनने में फिल्मी लगता है, मगर बाज लोगों में ये हकीकत होती है। आज हम बात करेंगे कि कब खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं रहते, बल्कि एक ऐसी बीमारी का इशारा बन सकते हैं जिसे नज़रअंदाज करना खतरनाक साबित हो सकता है। सबसे पहले एक अहम बात, हर खर्राटे लेने वाला शख्स बीमार नहीं होता। बहुत से लोगों में खर्राटे सिर्फ गले के नरम टिश्यू की वाइब्रेशन की वजह से आते हैं और किसी बड़ी बीमारी की अलामत नहीं होते। लेकिन अगर खर्राटों के साथ कुछ खास अलामत भी मौजूद हों तो डॉक्टर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नामी बीमारी का खदशा करते हैं। इस बीमारी में सोते वक्त गले की हवा की नाली बार बार जुज़वी या मुकम्मल तौर पर बंद हो जाती है। इसकी वजह से चंद सेकंड के लिए सांस रुक सकती है। जैसे ही दिमाग को ऑक्सीजन कम होने का एहसास होता है, वो जिस्म को फौरन जगाता है ताकि सांस दोबारा बहाल हो सके। अक्सर ये जागना इतनी मुख्तसर होता है कि मरीज खुद भी याद नहीं रख पाता, लेकिन पूरी रात ये अमल बार बार होता रहता है और नींद का मेयार शदीद मुतासिर हो जाता है। अब सवाल ये है कि इसकी अलामत क्या हैं? अगर कोई शख्स बहुत ज़ोर से खर्राटे लेता हो, सोते हुए उसकी सांस रुकती हुई नज़र आए, नींद में हाँफ कर उठ जाए, सुबह सर दर्द हो, पूरा दिन गनूदगी में रहे, दफ्तर या गाड़ी चलाते वक्त बार-बार नींद आए या तवज्जो और याददाश्त कमज़ोर होने लगे, तो ये अलामत स्लीप एपनिया की तरफ इशारा कर सकती हैं। रिसर्च स्टडीज से मालूम हुआ है कि अगर शदीद स्लीप एपनिया का इलाज ना किया जाए तो इससे हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बेतरतीब धड़कन, दिल के दौरे, फालिज और टाइप 2 दियाबीतस जैसे मसाइल का खतरा बढ़ सकता है। इसीलिए दुनिया भर के माहिरीन ऐसे मरीजों को बर वक्त तशखीस और इलाज का मशवरा देते हैं। किन लोगों में खतरा ज्यादा होता है? अगर वजन ज्यादा हो, गर्दन मोटी हो, उम्र बढ़ रही हो, तंबाकू नोशी या अल्कोहल इस्तेमाल करते हों या पहले से हाई ब्लड प्रेशर मौजूद हो, तो स्लीप एपीनिया का इम्कान निस्बतन ज़्यादा हो सकता है। अगर आपके घर वाले कहते हैं कि आपके खर्राटे बहुत ज़्यादा हैं या वो बताते हैं कि आपकी सांस कुछ लम्हों के लिए रुक जाती है, तो इसे मजाक में ना लें। ऐसी सूरतों में डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें। ज़रूरत पड़ने पर स्लीप स्टडी नामी टेस्ट किया जाता है कि वाकई स्लीप एपीनिया मौजूद है या नहीं। अच्छी खबर यह है कि बहुत से मरीजों में वजन कम करना, करवट के बल सोना, तंबाकू और अल्कोहल से परहेज और ज़रूरत के मुताबिक CPAP जैसे इलाज से अलामत में वाज़ेह बेहतरी आ सकती है, लेकिन इलाज हमेशा डॉक्टर की तशखीस के मुताबिक होना चाहिए। याद रखें, हर खर्राटा खतरनाक नहीं, लेकिन हर खतरनाक खर्राटा भी सिर्फ एक आवाज़ नहीं होता। अगर खर्राटों के साथ सांस रुके, शदीद थकन या दिन भर गनूदगी जैसी अलामत मौजूद हों, तो बर वक्त मुआयना करवाना आपकी सेहत और बाज़ औक़ात आपकी जान के लिए अहम हो सकता है।